हेलो यस। सर, वेरी गुड मॉर्निंग। मैं आपसे दिव्या बात कर रही हूँ पीएनबी से। अरे दिव्या, कैसी हैं आप? बहुत दिन बाद फोन किया। क्या हाल चाल है? बढ़िया सर, आप बताइए। बस बढ़िया। लंच वंच हुआ कि नहीं? सर, इन्वेस्टमेंट बैंक के रिगार्डिंग कॉल किया गया है। अमा छोड़ो, पहले बताओ लंच वंच हुआ? पहले देखो पेट पूजा होनी चाहिए, पहले कुछ बढ़िया खाना पीना होना चाहिए। काम धाम तो चलता रहेगा दिव्या। काम धाम तो जिंदगी भर। एक बात सोचो, कितने साल से काम कर रही हो? 2-4 साल। तो 4 साल में काम खत्म हुआ? नहीं, अगले 40 साल भी खत्म नहीं होगा यार। शादी हुई कि नहीं तुम्हारी? नहीं सर। अरे करो यार। जिन चीजों में जिंदगी है उसको तुम लोग करते नहीं हो। खुद की भी जिंदगी फंसा रखी है, लोगों की भी जिंदगी फंसा के रखी। ओके सर, थैंक यू सो मच। मोस्ट वेलकम।